नमस्कार फ्रेंड, मौर्या टोटोफेस की नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, ये जो आपको दिख पा रहा होगा आपके सामने, ये दो गियर प्राइमरी ड्राइव है जिसको जीपीडी पिनियन बोलते हैं, जो ज़्यादातर सभी बाइकों में लगा रहता है। ये जो है 100 सीसी और 125 सीसी जो भी बाइकें हैं, हीरो की हुई, टीवीएस की हुई, होंडा की हुई, सभी गाड़ियों में जितनी भी बाइकें हैं सभी में ये लगता है। और ये हमें कब चेंज करना होता है इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। आखिर इसका चेंज करने का रीज़न क्या होता है और ये इसके ख़राब होने से हमें किस तरह का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, ये किस तरह का इसका साउंड होता है, इसको चेंज करने का हमें क्या फ़ायदा है, तो इसके बारे में मैं फुल बात करूँगा। उसको मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, जो कि आपके बाइक में भी प्रॉब्लम ये हो सकता है आपने कभी भी फेस किया हो, या आपके बाइक में भी इस तरह से आवाज़ आ रहा हो, तो उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर बाइक से संबंधित टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड इसकी बात करूंगा, तो ये जो आपको दिख पा रहा होगा कि आखिर में एक इसका काम क्या होता है। तो एक्चुअली जो काम करने का तरीका इसका होता है, ये आपका क्लच हाउजिंग जो होता है, क्लच हाउजिंग और आपके ये जो क्रैंक है, इसका जो है आपके बैलेंसिंग है, इसको घुमाने का काम करता है। क्योंकि जब आप इसको गाड़ी को किक को मारते हैं तो बाइक जब स्टार्ट होती है, तो जब क्लच हाउजिंग जब आपका यहाँ पे गियर पिनियन पूरा घूमता है, क्लच हाउजिंग, उसके साथ में ये प्राइमरी ड्राइव लगा रहता है कि जिससे कि आपका क्रैंक भी साथ में घूमे, तो इस पर काफ़ी ज़्यादा लोड होता है, तो जिस वजह से ये आपका जल्दी से थोड़ा ख़राब हो जाता है। और इसका साउंड जैसे में आप क्लच को छोड़ते हैं, जैसे गियर को लगाने के बाद में आप क्लच लगा के और गियर को जब आगे गाड़ी को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, जब तो गाड़ी जैसे ही आप जब लोड देते हैं आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, तो इस तरह से आपको हूँ हूँ करके आपका साउंड आने लगता है, हनहनाहट की साउंड आ जाता है। तो ऐसे मालूम पड़ रहा है कि सीटी टाइप अजीब साउंड होता है, कि क्या इसमें कोई ऐसा घर्षण हो रहा है कि किसी पार्ट में, कि जिस वजह से आपको लगता होगा कि इंजन में इस तरह से क्यों साउंड हो जाता है। बहुत सी गाड़ियों को आपने जाते हुए भी बगल से देखा होगा कि ऐसे जाता है, तो मालूम पड़ता है जब गाड़ी को स्पीड देने लगती है तो अजीब सा उसमें हनहनाहट की आवाज़ हो जाती है। तो ये प्राइमरी ड्राइव का ही काम होता है। तो ये जो गियर होता है, तो इसमें ज़्यादा कुछ ख़राब नहीं होता है फ्रेंड। जो इसमें बेसिक तौर पे जो ख़राब होने का ये रहता है, देख लीजिए, आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा, शायद बात आपको अच्छे से मैं आपको दिखा दूँ, तो ये आपको दिख पा रहा होगा कि ये इस पे देख लीजिए, थोड़ा थोड़ा इस पे दाग पड़ जाता है, ज़्यादा नहीं है, घिसता है कि ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें ये टूट जाए टीथ इसका या कुछ हो जाए। तो इसमें थोड़ा सा यही टीथ जो है इसका यहाँ पे घिसावट हो जाता है, दाग बन जाता है। तो दाग बनने के कारण और कुछ प्रॉब्लम इसके अंदर से जो इसमें बना हुआ है, जो दिख पा रहा होगा आपको, जो घाट बना होगा, तो ये जब आपका शाफ्ट में कुछ इस तरह से इसे फिट रहता है, तो जब ये चलता है तो इसके अंदर का जो थोड़ा सा साइड प्ले इस तरह से हो जाता है, तो उस वजह से भी थोड़ा हो जाता है। बाकी इसमें ज़्यादा कुछ ख़राब नहीं होता है। आप अगर इसको देख के ये कहेंगे कि भाई इसमें क्या टूटा है, फूटा है, कटा है, तो ज़्यादा कुछ आप जान नहीं पाएंगे कितना भी आप कोशिश करें। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, इसको अगर हम चेंज कर देते हैं तो ये हमारा इंजन का साउंड जो है बेहतर हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग इसको चेंज करते हैं। और ये जो है आपका ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। और ये आपका होंडा शाइन का, इसका भी मैंने चेंज किया है। तो होंडा शाइन का फ़िलहाल आपका जो 125 सीसी की बाइक है, ये थोड़ा सा महंगा रहता है इसका। ये इसका जो रहता है टोटल 260 रुपये में आपका मिल जाता है। कई भाई क्या करते हैं, इसको इंजन के जिस तरह से आपका अंदर दिया हुआ है क्लच, तो कुछ इस तरह से फिट कर देते हैं, और इस पे आके आपका जो है इस तरह से क्लच का हाउजिंग आपका यहाँ पे काम करता। तो लेकिन कई भाई क्या करते हैं, इसको पलट के इस तरह से कर देते हैं बाहर, इसको इस सिरे को बाहर कर देते हैं। तो ये गलत बात है, क्योंकि इस तरह से करने से जो ये देख लीजिए, इधर तो आपका पूरा यहाँ पे खाँच बना हुआ है, लेकिन इधर साइड देख लीजिए थोड़ा सा यहाँ पे ग्रुप बना हुआ है, यहाँ पे नहीं, कुछ भी नहीं है। तो इसको कराने के लिए चाहे तो आप खरादी के पास जाके कुछ भाई भी कराते हैं, इसको रिपेयर कराते हैं। यहाँ का ये जो टीथ है इसको हटवा देते हैं इस साइड से, और इसको इस तरह से फिट कर देते हैं। लेकिन ये सक्सेस नहीं है, ये ज़्यादा महंगा नहीं। तो इसलिए मैं सजेस्ट कभी भी नहीं करूँगा किसी को कि भाई इसमें आप रिपेयर कराएं, क्योंकि भाई मैं आपको नया भी ला के दिखाता हूँ। तो मैं आपको पहले इस होंडा साइड का जो मैंने चेंज किया था उसका मैं दिखाता हूँ। आपको दिख पा रहा होगा, देख लीजिए, होंडा साइन का ये जो ओरिजिनल है, ये आपका यहाँ पे एमआरपी दिख पा रहा होगा 557 रुपये का। ये जब हमने डाला था
तो ये था कुछ आगे पीछे, अगर महंगाई के हिसाब से 10-20 ज़्यादा भी हो सकता है। आप अगर आप आज के समय में लेने जाएंगे तो उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। अगर आप इसको रिपेयर कराएंगे तो उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला नहीं है। लेकिन एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि जो होंडा शाइन में है थोड़ा सा ये प्लेन है, तो इसको अगर आप चाहें तो थोड़ा सा काम तो चला सकते हैं करके पलट के। लेकिन देख लीजिए यहाँ तक आपका जब घिसा हुआ है तो थोड़ा सा सिर्फ आपका इतना बचता है, नहीं घिसा हुआ है। जो क्लच हाउजिंग आपका यहाँ पे नहीं यहाँ पे गरारी इस पे नहीं चलता है। तो अगर आप करेंगे तो मान लिया जाए कि थोड़ा सा आप कम समय के लिए अगर आप इसको पैसा बचाने के चक्कर में पलट के बाई चांस कम भी कर लेते हैं आवाज़, तो बहुत ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं होगा, फिर दोबारा साउंड जल्द से जल्द आ जाएगा। तो इस वजह से आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप उसको चेंज ही करवा दें, वही बेहतर रहेगा। और मैं न्यू वाला आपको दिखाता हूँ कि आखिर में इसमें क्या फ़र्क होता है, नए इसमें क्या घिसावट होता है, तो मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और मैं आपको इसका पार्ट नंबर और इसकी सब दिखा देता हूँ। देख लीजिए, आपको दिख पा रहा होगा 260 रुपये है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ओरिजिनल है। और इसको मैं खोल के अंदर का दिखाता हूँ हिस्सा कि आखिर देख लीजिए, यही होता है फ्रेंड। देख लीजिए, इसमें कहीं भी थोड़ा सा भी दाग नहीं, क्योंकि ये चला हुआ नहीं है, अभी एकदम न्यू है, एकदम फ्रेश चीज़। और इसमें देख लीजिए किस तरह से घिसावट आपको दिख पा रहा होगा, दोनों को आप देख लीजिए इस तरह से। तो इसमें यही थोड़ा सा दाग बनता है, तो इसी कारण हमें इसको चेंज करना पड़ता है। तो अगर आपके भी बाइक में इस तरह से साउंड अगर बाइक आपकी कर रही है तो आप भी इस पार्ट को, छोटे से पार्ट को आप चेंज करा के आप अपने इंजन का साउंड बेहतर कर सकते हैं। बस मैं यही छोटी सी जानकारी देना चाहता था। और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी क्लच का ये जो, सॉरी फ्रेंड, ये जो है आपका प्राइमरी ड्राइव किस तरह से चेंज किया जाता है, इसके बारे में मैंने वीडियो पहले से ही अपलोड किया है चैनल पे। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। आप उसको अगर आप अपने घर पे भी रिपेयर करना चाहते हैं तो आप अपनी बाइक का ईजिली कर सकते हैं उसको देख के। तो मैं आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको फ़ायदा होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आए फ्रेंड तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।